18 से अधिक एफआईआर, यूपी में कफ सिरप का काला कारोबार, पढ़ें इस कांड की पूरी कहानी। कोडिन सिरप माफिया कौन? 5 तरह के फर्जी फर्म पूर्वी यूपी एवं बांग्लादेश हब और नेक्सस। कई तस्वीरें दिखाई जा रही हैं। तो अगर हम तस्वीरों का ही सब कुछ ठीक मान लें और मेरे साथ खड़ा होने वाला ही अगर माफिया है, तो मेरी तस्वीर तो मुख्यमंत्री जी के साथ भी है, मेरी तस्वीर डिप्टी सीएम साहब के साथ भी है, मेरी तस्वीर दूसरे हाफ उनके साथ भी है। तो अगर मेरी तस्वीर और मुख्यमंत्री जी की तस्वीर आप देखते हैं तो माफिया किसको पाएंगे आप? लगता है धूल कैमरों की उस पर लग गई है। मैं मजबूरी समझ सकता हूं।